दिन एक बंदर जंगल में बटर चाकू लेकर घूम रहा था। वो पेड़ों की छाल पर मक्खन लगा लगा कर फिसाल रहा था। एक खरगोश ने पूछा, तू ये क्या कर रहा है? बंदर बोला, मैं जंगल का स्केटिंग चैंपियन बनने जा रहा हूं। रोज रोज वो पेड़ से फिसलता, मगर एक दिन मक्खन खत्म हो गया तो उसने शेर के बालों पर बटर लगा दिया। शेर फिसल गया, उसकी पूंछ चिड़ियों के घोंसले में फंस गई। गुस्से में शेर बोला, अबे मक्खन बाज, और बंदर को पेड़ से नीचे फेंक दिया। बंदर वहीं बैठा और बटर चाकू की मूर्ति बनाकर रोने लगा।